नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं राजस्थान मौसम जानकारी यूट्यूब चैनल को। इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जानिए राजस्थान के मौसम की हाल। आने वाले 24 घंटों के अंदर आपको ज़बरदस्त तेज़ तूफानी बारिश की गतिविधियाँ वो लगातार देखने को मिल सकती है, इसलिए आप चैनल को एंड तक पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज है 11 अगस्त। राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश की गतिविधियाँ वो देखने को मिल सकती है, तो जानिए इस चैनल के माध्यम से। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं। तो राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश की गतिविधियाँ हैं वो जारी है, जिसके चलते राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश की गतिविधियाँ वो भी लगातार देखने को मिल रही है। बात करें राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको पश्चिमी और उत्तरी इलाकों के अंदर आपको ज़बरदस्त तेज़ तूफानी बारिश की गतिविधियाँ वो देखने को मिल सकती है, लेकिन दक्षिणी इलाकों के अंदर की बात करें तो दक्षिणी इलाकों के अंदर भी आपको तेज़ तूफानी बारिश की गतिविधियाँ वो लगातार देखने को मिल सकती है। लगातार मौसम में काफ़ी बदलाव जारी है। पश्चिमी राजस्थान की बात करें, बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, इन क्षेत्रों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश की गतिविधियाँ लगातार देखने को मिल रही है और अनेक भागों के अंदर आपको भारी बारिश होने के कारण तापमान में काफ़ी गिरावट है वो भी देखने को मिल रही है। मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान के उत्तरी इलाकों के अंदर की बात करें, अनूपगढ़, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर, इन क्षेत्रों के अंदर आपको काफ़ी दिनों से लगातार भारी बारिश की गतिविधियाँ जारी है, जिसके चलते अनेक भागों के अंदर आपको भारी नुकसान है वो हुआ है। कुछ जगहों पर आपको रेलवे ट्रैक और कुछ जगहों पर आपको जो पुल है वो भी टूट चुके हैं, क्योंकि राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश होने के कारण है वो पानी इकट्ठा हो जाता है, जिसके चलते अनेक भागों के अंदर आपको बाढ़ की स्थिति है वो भी बनी रहती है। तो राजस्थान के दक्षिणी इलाकों के अंदर की बात करें, उदयपुर, चित्तौड़, राजसमंद, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, जालौर, सिरचौर, सिरोही, इन क्षेत्रों के अंदर आपको काफ़ी जगहों पर आपको लगातार भारी बारिश की गतिविधियाँ वो देखने को मिल रही है, जिसके चलते राजस्थान के अंदर आपको हाई अलर्ट पर रखा गया है। मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान के मध्य इलाकों के अंदर की बात करें, जयपुर, अजमेर, नागौर, पाली, इन क्षेत्रों के अंदर भी मौसम में काफ़ी बदलाव है वो जारी है। अनेक भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश होने के कारण तापमान में काफ़ी गिरावट है वो भी लगातार देखने को मिल रही है, जिसके चलते राजस्थान के तापमान की बात करें तो लगभग आपको 35 से 36 डिग्री के आसपास तापमान है वो भी नज़र आ सकता है। तो राजस्थान के इधर अधिकतर भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश होने के कारण है तो आपको गर्मी से ज़रूर राहत मिली, लेकिन अनेक भागों के अंदर आपको भारी बारिश होने के कारण है काफ़ी जगहों पर फसलों को नष्ट हुआ है। तो राजस्थान के उत्तरी इलाकों के अंदर भी आपको लगातार बीते 24 घंटों से भारी बारिश की गतिविधि वो जारी है, जिसके चलते अनेक भागों के अंदर आपको पानी जमा हो गया। खेतों के अंदर पानी जमा होने से कारण नरमे और ग्वार की फसल है वो सबसे ज़्यादा खराब हुई है इस बार। तो राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको बात करें, आने वाले 24 घंटों के अंदर भी ज़बरदस्त तेज़ तूफानी बारिश की गतिविधियाँ वो लगातार देखने को मिल सकती है, इसलिए राजस्थान के लगभग 40 से 50 जिलों के अंदर आपको हाई अलर्ट पर रखा गया है। मौसम विभाग के अनुसार राजस्थान के अंदर आपको लगभग आने वाले 2 या 3 दिनों तक अधिकतर भागों के अंदर आपको ऐसी ही बारिश देखने को मिल रही है, जिसके चलते राजस्थान के अधिकतर भागों के अंदर आपको लगातार भारी बारिश होने के कारण है वो लोगों के आने जाने